हे क्या आपने ये रेसिपी ट्राई करी है? ये है भूटान की नेशनल डिश एमादाची, जिसे बनाना बहुत ही इजी है। जिसके लिए मैंने लिए कढ़ाई, कढ़ाई में डाला मैंने ऑयल, फिर डाला चॉप्ड गार्लिक, फिर इसमें मैंने डाला स्लाइस चिलीज़ और इसे अच्छे से टोस्ट किया। फिर मैंने इसमें ऐड करा सॉल्ट, जो कि आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। फिर मैंने डाला इसमें थोड़ा सा पानी और एक अच्छा सा बॉईल इसमें आने दिया। फिर मैंने लास्ट में ऐड करा है इसमें चीज़ स्लाइस, और आप चाहो तो ब्लैक पेपर भी डाल सकते हो, जो कि मैंने स्किप करा है। और एक अच्छा सा बॉईल आने पर हमारी रेसिपी एकदम तैयार है, जिसको मैंने चावल के संग सर्व करा है। एंड ओह माय गॉड, ये रेसिपी इतनी टेस्टी थी कि मेरा दिल एकदम खुश हो गया इसे खाकर। इसे ट्राई ज़रूर करना, क्योंकि ये बहुत ईजी कंफर्टिंग रेसिपी है। ओके बाय।